गरम गरम पीने हैं। जैसे चाय पिए ऐसे पीने हैं, ठीक है। गरम आओ ना खाना। बैठो बेटा, क्या नाम? क्या नाम? आ गए भैया, आ गए। कीर्ति भाई से बात कर ले, टाइम डाल लेंगे, अब बात करवा देंगे। हाँ कैसी है अब आपकी हालत? आराम है? आपको आराम है? और है कोई?